हेलो जी, मैं डॉक्टर ज्योति होम्यो केयर एंड हेल्थ सेंटर से। आज मैं आपको अपने एक पेशेंट से बात करवाने जा रही हूँ जिनके बेटे को खांसी के साथ ब्लड आता था। जब भी वो खांसी करता था तो ब्लड आता था और उसको काफ़ी टाइम से ये प्रॉब्लम चल रहा था। तो आप होम्योपैथी का रिजल्ट उनके मुँह से ही सुनिए। बताइए हाँ मैम, जी, नमस्ते जी। अपना नाम बताइए। मेरा नाम ममता है और मैं थोड़ा ज़ोर से बोलेंगे मैम। हाँ जी, मेरा नाम ममता है और मेरा बेटा 20 से 21 साल का है। तो उसे एक सवा महीना करीब से खांसी हो रही थी। तो दवाइयाँ मैंने दिलाई तो उससे कुछ फ़र्क नहीं हुआ। फिर मैंने मालूम है कि होम्योपैथिक से दवाई मैं लेती रहती हूँ। इन मैम से भी काफ़ी बार दवाई ली है और काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिला है। तो फिर मैंने अपने बेटे के लिए दवाई ली, क्या बोलते हैं, होम्योपैथिक की। तो 2 से 3 दिन के अंदर जो ब्लड आ रहा था वो आना बंद हो गया। काफ़ी बेटर तो रिजल्ट कितने मिला। दिन में रिकवर किया आपका बेटा? मेरी बेटी ने 3 दिन के अंदर अच्छा रिजल्ट मिल गया, अच्छा सा मतलब ब्लड आना बंद हो गया। तो आप सबको क्या एडवाइस देंगे? न्यू अच्छा होम्योपैथी का रिजल्ट आता है, धीरे धीरे आता है। सबका बॉडी रिस्पॉन्स अलग अलग होता है, किसी को जल्दी आता है तो किसी को लेट आता है, पर रिजल्ट अच्छा आता है और ये जड़ से जाने वाली चीज़ है। थैंक यू मैम। कि